हेलो एवरीवन नमस्कार। आज घरटा बहुत असना होता आ मो इलेक्ट्रोनिक झाड़ू माने वैक्यूम क्लीनर आनी वैक्यूम मारला बेलू से सक्सन ही क्रिएट होनी। तापर मुझे गोटे बड़ मेकानिक भाया बस पड़ी सजाड़ा भाविली तार फिल्टरटा बोधे जाम होती चलुनी। ऑयल फिल्टर खराब होता खराब होता आउ कौन मत कि जना पड़ानी। आम जाइलु गोटे नुआ वैक्यूम क्लीनर किणवा मीडिया मार्ट जोटा कि जर्मनी गोटे भल इलेक्ट्रोनिक शॉप। सेठी बहुत सारा ऑप्शन थिला बट आमे फिलिप्स आनी सेम मॉडल आमर जोड़ा पुराणाटा थिला से भाया। घर को फेरी मु बसी पड़ी अनपैक करने को जोड़ा कि मोर सब फेवरेट काम। एक्चुअली होल्टा खराब हवा रिजन है मो झील ताको जिते खेलना देले भी से खेलबनी से खेल वैक्यूम क्लीनर कौन ताको भल लगे के जानी। जहाँ घर छोट छुआ खास कर टडलर्स थे से रिलेट करें दुनिया सबुठ कष्ट कम बोधे छुआ संभाळिबा। तो एबे मो वैक्यूम क्लीनर फिटिंग सरी जाइतिला आउ ट्रायल भी सरी जाइतिला। तो ये थिला आज वीडियो देखा हबो नेक्स्ट वीडियो रे। रहिली बाय बाय जय जगन्नाथ।